ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋਗਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਲੜਕੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ Hindu ਬੀਬੀ ਪੜਕੀ ਹੈ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸਤਖੰਡ ਹਰਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਨੇ ਜੋਗਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਅਰਚਨਾ ਨਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇੱਕ Hindu ਬੀਬੀ ਦੇ ਸਵਾਲ ਇਹ ਖੜੇ ਕੀਤੇ ਨੇ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਨੇ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਨਾ ਕਦੇ ਮਸਜਿਦ ਨਾ ਕਦੇ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਕੇ ਕਿਉਂ ਇਸ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਜੋਗਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇਸ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕਰਦੇ ਆ ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ Hindu ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਸਵਾਲ ਇਸ ਮਹਿਲਾ ਨੇ ਖੜੇ ਕੀਤੇ ਨੇ ਤਾਂ Hindu ਬੀਬੀ ਦਾ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਔਰ ਦੋ ਧੜਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡਣ ਦੀ ਤੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ Hindu ਅਤੇ Sikh ਭਾਈਚਾਰੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਅਰਚਣ ਪਾ ਰਹੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਬਹਿਰ ਪਾ ਰਹੀ ਆ ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕਰਦੇ ਆ ਐਸੇ ਆਸਨ ਆ ਅਸਿਦ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਏ ਮਸਜਿਦ फिर में देखता क्या रिएक्शन होता है आपके ऊपर चर्च में करके दिखाए क्यों हमेशा गुरुद्वारों को टारगेट किया जाता है क्यों मैं ये सोच रही थी मैं कोई बयान नहीं दे रही थी क्योंकि मैं देख रही थी कि चलो उस लड़की ने शायद गलती कर दी गलती की और उसने माफी मांग ली अरे गलती नहीं थी आपने जान पूछ के किया आप मैं ये कहूंगी क्यूँकी आपके बयान बताते हैं अगर इंसान गलती करता है तो वो चैलेंज नहीं करता और पंजाब के लोगों का दिल इतना बड़ा है ना कि माफ करना जानते हैं, लेकिन आप उस गलती का अगर आपको एहसास हो तो और है कि उस लड़की ने ये जान बुझ के की क्योंकि जब उसने उस पोस्ट को शीश आसन करके उसने योगा का गोल्डन टेम्पल हरमंदिर साहिब की तरफ पीट करके लात ऊपर सर नीचे ये आसन की फोटो वो अपने सोशल मीडिया पेज पर पे डालती है सोशल मीडिया अकाउंट पर डालती है उसके बाद जब उसके ऊपर कार्रवाई होती है तो वो माफी मांगने का ड्रामा करती है मैं जरूर कहूंगी ड्रामा करती है क्यों? क्योंकि कल उसकी मैंने एक वीडियो देखी जिसमे ये कह रही है कि मैं लीगल एक्शन लूंगी अगर आप सबने एफ आई आर नहीं ली केस वापस नहीं किया क्या लीगल एक्शन लोगे भैया आप पंजाब में आके आपको सारे ड्रामे सूझते हैं क्यों पंजाब में माहौल खराब करने पर लगे हैं आप सब यही आसन मैं आपको बोलती हूँ जाके आप किसी हिंदू मंदिर के अंदर करके दिखाए किसी मूर्ति के सामने करके दिखाए मैं भी सनातनी हूँ मैं भड़कूंगी अगर आप ऐसे आसन मेरे भगवान के सामने करोगे मैं भड़कूंगी जय हिंद जय भारत जय श्री राम सस्वीकाल मैं आरती राज इक्कीस जून को गोल्डन टेम्पल अर्चना नाम की लड़की योग आसन करती है और योग आसन में वो भूल जाती है कि मैं एक धार्मिक स्थल पे बैठी हूँ या एक धार्मिक स्थल पर हूँ जहाँ पर मैं आसनों की मर्यादा को लांग कर वो योग आसन करती हूँ जिससे किसी के धार्मिक व्यक्ति को चोट पहुंचे तो मैं कहूंगी ये कुछ जानबूझ के किया गया अब मुझे लगता है कि उस लड़की ने ये जान बुझ के की क्योंकि जब उसने उस पोस्ट को शीर्षासन करके उसने योगा का गोल्डन टेम्पल हरमंदर साहिब की तरफ पीट करके नात ऊपर सर नीचे ये आसन की फोटो वो अपने सोशल मीडिया पेज पर डालती है सोशल मीडिया अकाउंट्स पर डालती है उसके बाद जब उसके ऊपर कार्रवाई होती है तो वो माफी मांगने का ड्रामा करती है मैं जरूर कहूँगी ड्रामा करती है क्यों? क्योंकि कल उसकी मैंने एक वीडियो देखी जिसमें ये कह रही है कि मैं लीगल एक्शन लूंगी अगर आप सबने एफ आई वापस वापिस नहीं ली केस वापिस नहीं किया क्या लीगल एक्शन लोगे भैया आप पंजाब में आके आपको सारे ड्रामे सूचते हैं क्यों तो पंजाब का माहौल खराब करने पर लगे हैं आप सब यही आसन मैं आपको बोलती हूँ जाके आप किसी हिंदू मंदिर के अंदर करके दिखाए किसी मूर्ति के सामने करके दिखाएं। मैं भी सनातनी हूँ मैं भड़कूंगी अगर आप ऐसे आसन मेरे भगवान के सामने करोगे मैं भड़कूंगी तो माफी मांगनी चाहिए आके ना कि सोशल मीडिया अकाउंट पे आके भाषण देना चाहिए कि मैं ये कर दूंगी मैं वो कर दूंगी जो करना चाहते हैं आप करें। लेकिन आपके ऊपर हमारी धार्मिक भावनाओं को आपने ठेस पहुंचाई है उसको कोई नकार नहीं सकता और धार्मिक स्थल योगासन करने के लिए नहीं है अगर योगा करना भी है तो प्राणायाम करते सुखासन में बैठते ध्यान देते परमात्मा का कि आपको शीर्षासन और दूसरा आसन करने के योगा करना तो किसी पार्क में जाके करते तो अपने आप को फेमस करने के लिए ना किसी की भावनाओं को आप ठेस ना पहुँचाया करें हाथ जोड़ के ये विनती है आपसे मैं भी सनातनी हूँ सनातनियों को बदनाम ना करे ना करे क्योंकि हमारा धर्म किसी दूसरे धर्म को ठेस पहुँचाना नहीं सिखाता इतिहास उठा के देख लो चाहे प्रभु राम थे चाहे श्री कृष्ण थे आज तक किसी को ठेस नहीं पहुँचाई तो सीखो हमारे धर्म से दस बीते दिन ही जी अर्चना ना लड़की ने जो उगा एफ आई आर दर्ज की, की हालांकि उसमें जो नोटिस भी भेजा गया अमृतसर उस लड़की का कहना है कि मैं माफ़ी नहीं मंगागी क्योंकि मैं कुछ गलत नहीं किया पर उतो इतों गल रुकती हुई सगों बध गई कि गुजरात की पुलिस ने उस्योरिटी दे दी कि इस अतंवादी जानी जो डरा धमका रहे हैं इस बाद मामला काफ़ी पकता जा रहा तो हम देखना होगा कि इस मामले से फिलहाल लड़की जी अमृतसर पहुंचेगी ਆਪਰ ਜਿਹੜੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਪੁਲਿਸ ਉਸ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਨ ਜਾਵੇਗੀ ਪਰ ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਇਹ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ Hindu ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਤੇ ਸਵਾਲ ਖੜੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਲੜਕੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਬੜਾ ਗਲਤ ਕੀਤਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਨੇ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਹੈ ਪਰ ਮਾਫੀ ਵੀ ਬੜੇ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਬੜਾ ਰਵਈਆ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਤੋਂ ਬੋਲਣ ਦਾ ਬਗੜਾ ਘਟਿਆ ਸੀ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕਰ